नमस्कार दोस्तों, आज मैं उपस्थित हूँ अपने एक नए मरीज़ मिस्टर कुंदन कुमार के साथ में। पिता श्री हीरा प्रसाद गुप्ता, ये इस्माइलपुर के रहने वाले हैं। ये 13 तारीख को हमारे पास आए थे। 13 तारीख में इनकी स्थिति बहुत गंभीर थी। खांसी इस कदर थे कि इनके खांसी से खून भी आ रहे थे। सांस लेने में काफ़ी दिक्कत थी। ऑक्सीजन लेवल काफ़ी गिर गया था और स्थिति काफ़ी ही दयनीय थी। इस हालत में इन्होंने हमारे अस्पताल की ओर रुख किया, हमारे यहाँ आए और मैंने इनका ट्रीटमेंट जो है कि शुरू किया और आज मैं इनकी छुट्टी कर रहा हूँ। मेरे यहाँ ये 14 दिन रह चुके हैं और अच्छी हालत में मैं इनका छुट्टी कर रहा हूँ। जब ये आए थे तब मैंने इनका टेस्ट कराया था और टेस्ट में ये सर काफ़ी बढ़े हुए थे। और ये देखिए इनका एक्सरे तो देख रहे कि एक तरफ के लंग्स में काफ़ी इन्फेक्शन थे। उसके बाद 4 दिन के बाद मैंने दोबारा इनका जो टेस्ट कराया तो काफ़ी सुधार नज़र आ रहा था, काफ़ी सुधार हुआ। और छुट्टी के 2 दिन पहले यानी कि मैंने इसे कल कराया और ये काफ़ी अब अच्छे हो चुके हैं। तो इस बीच हमने इनको आयुर्वेद की काफ़ी दवाइयाँ उपयोग किए। मैं कुंदन जी से पूछना चाहता हूँ, कुंदन जी अब आप कैसे हैं? बिल्कुल अच्छे हैं। जब आए थे तो आपकी कंडीशन क्या थी? बहुत काफ़ी क्रिटिकल थे। क्या आपको लगता था कि हम बच पाएंगे? नहीं, बहुत दिक्कत लग रही थी। इनकी सांस में इतनी दिक्कत थी कि 2 दिन ऑक्सीजन पर रहे और बीपी भी काफ़ी लो हो चुका था, 80-60 बीपी पहुंच चुका था, जो कि इनका भोजन भी नहीं कर पा रहे थे। मैंने कुछ इन्फ्यूज़न की मदद ली, कुछ एलोपैथी की भी सहारा हमने लिया इनके लिए, क्योंकि लाइफ सेविंग ड्रग था। तुरंत हमको इमीडिएट ब्लड प्रेशर मेंटेन करना था, ऑक्सीजन मेंटेन करना था, इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस करना था। और बाकी आपने दवाई क्या ली मैं दिखलाई दर्शकों को। मैंने तो पहले सुबह पंचतुलसी लिया। हाँ, उसके बाद कब्लॉक सिरप है वो मैंने यूज़ किया और शिवोडॉक है और वायरल डॉग है। इधर दिखलाइए, ऐसे इधर दिखलाइए। वायरल डॉग, ये वायरल डॉग है। जैसे भी किसी भी अगर चेस्ट में बहुत काफ़ी इन्फेक्शन होते हैं इन्फ्लुएंजा से, चाहे वो कोरोना ही क्यों ना हो, इसमें इस दवाई का बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। और एक इम्यूनोडॉक है। ये इम्यूनोडॉक है, हमारे इम्यून सिस्टम को इतना तेज़ी से बूस्टअप करता है कि अगर हमें मेरे अंदर कोरोना की भी इन्फेक्शन आती है या वायरल फीवर की इन्फेक्शन आती है तो इमीडिएट इसको रिलीफ देता है। तो इस तरह से इन्होंने दवा का सेवन किया और आज इनकी छुट्टी हो रही है, ये अपने घर जा रहे हैं। पूरे मुंह भी फल चुके थे, बहुत स्थिति गड़बड़ थी, लेकिन मैं समझता हूं कि अब करीब कितने % आप ठीक हैं? 99%। ये 99% अच्छे हैं और आज अपने घर को जा रहे हैं। तो मैं पुनः आप लोगों से अनुरोध करूंगा कि आयुर्वेद के ऊपर भरोसा रखें और आयुर्वेद से ट्रीटमेंट कराएं। और हमेशा एक चीज़ देखिए, इमरजेंसी कहीं भी आती है तो जीवन बचाने के लिए एलोपैथ का सहारा बहुत ज़रूरी है, उसे लेने में भी ना हिचकिचाएं। लाइफ सेविंग जहाँ पर ड्रग आती है, जहाँ पर लाइफ थ्रेटनिंग परेशानी आती है, जहाँ जीवन को तुरंत अकाल मृत्यु हो सकता है, जान जा सकता है, वैसे जगह पर एलोपैथ का उपयोग बहुत ज़रूरी है, उसे करना चाहिए। लेकिन स्विच ऑफ थेरेपी में या फिर तुरंत ही हमें साथ साथ आयुर्वेद का उपयोग कर लेना चाहिए और अपने जीवन को अच्छा बनाना चाहिए। तो इस तरह से आपने देखे कि एक कोरोना से बहुत काफ़ी इन्फेक्टेड हमारे कुंदन जी को एक नया जीवन मिला और हम लोग पूरे मातृसदन परिवार इनके स्वास्थ्य की कामना करते हैं और पूरा चिकित्सक समाज इन्हें आशीर्वाद देते हैं कि अपना ये जीवन दीर्घायु और आरोग्यपूर्ण जिएं, और यही हमारी शुभकामना है। नमस्कार।